कुछ चीजें तो समझ में ही नहीं आती है यार। कल मैं और अमित पार्टी में गए और हम रात को 2 बजे वापस आए। आज किचन में मम्मी जी मुझसे बात ही नहीं करी यार, देख ही नहीं रही मेरी तरफ। फिर मुझे खुद ही लगा अच्छा कल मैं लेट हो गई थी, तो मैंने सोचा यार गई तो मैं अपने पति के साथ ही थी ना। कहा मैं अपने घर पे अपने भाई को ए कुत्ते ए गधे चुपचाप यहाँ पे, नहीं तो मुंह तोड़ दूंगी तेरा, ये करके बोलती थी। कहा अपने ससुराल में लोगों को सुनिए आप प्लीज एक सेकंड इधर आएंगे। अपने घर पे टीवी देखने के टाइम क्या मस्त सोफा पे पसर जाती थी यार मैं। हाथ कहाँ जा रहे पता नहीं, पैर कहाँ जा रहे पता नहीं, कपड़े कहाँ जा रहे पता नहीं। पर यहाँ पे तो यार क्वीन एलिजाबेथ की तरह सोफे पे बैठना पड़ता है। इतनी तमीज मुझ में है नहीं यार जितनी मुझे दिखानी पड़ रही है। रात को 8:30 बजे पूरे परिवार का डिनर हो जाता है यार। मैं तो 9 बजे तक अपने घर पे कुरकुरे खा रही होती थी। कहा अपने घर पे फटे हुए पजामे, छेद हुए टॉप, ऊपर क्या नीचे क्या कुछ पता नहीं। यहाँ पे तो हर दिन मैंने क्वीन बनी पड़ी होती हूँ यार। चाय पीने का मन हो रहा है यार। आ रहा है मम्मी। खुद ही बनानी पड़ेगी।